साडा प्रभु जूंदा आ, किन्ने जाने खुश ने अज वो जूंदा आ। हालेलुया, क्योंकि पहला करंथियां 15:17 विच लिखिया, अते जे मसीह जी नहीं उठिया तां साडी नेचा व्यर्थ आ। पर हुण साडी नेचा व्यर्थ नहीं आ, एवें नहीं आ, बेकार नहीं आ साडी नेचा। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह मुरद्यां दे विच्चों जी उठिया। प्रभु यीशु जी, प्रभु यीशु ने अपने चेलियां नूं कहा, वो की बोलिया, मैं तुहानूं सच सच आखदा हाँ कि जे कनक दा दाणा है, केड़ा दाणा? कनक दा दाणा, ये मेरे हाथ विच एक कनक दा दाणा आ, छोटा जिहा है, तुहानूं इत्थों दिखदा भी नहीं पिया होवेगा, जिहड़े लागे बैठे ने उहनां नूं दिखदा पिया होवेगा, मेरे हाथ विच ना एक कनक दा दाणा आ। प्रभु जी कह रहे आ यूहन्ना 12:24 विच, मैं तैनू तुहानू सच सच आखदा हाँ, जो कणक दा दाणा जे जमीन विच पै के ना मरे तां कल्ला रहिंदा है। ये दाणा जिहड़ा कणक दा आ, इह कदों तक कल्ला आ? जिन्ना चिर तक ये जमीन विच नहीं डिगदा, जमीन विच इस नूं दबिया नहीं जांदा, उन्ना चिर तक इकल्ला आ। ते अगे लिखिया, पर जे मरे, पर जे मरे तां बहुत सारा फल देंदा आ। आ मेरे हाथ दे विच एक पूला आ, कणक दा है, आप इहदियां जड़ां भी वेख रहे होवोगे, इहदे विच किन्ने दाणे होणगे? मेरे हिसाब दे नाल सैकड़ियां दे हिसाब दे नाल इहदे विच दाणे होणगे। पर इह दाणे निकले कित्थों? इह कणक दे इक दाणे तों। कणक दे इक दाणे नूं मरना पिया, ए मरिया, ते अपने वर्गे सैकड़े इन्हें पैदा कीते। ते प्रभु ने की आखिया भी जे कणक दा दाणा ना मरे तो कल्ला रहिंदा आ। पर अगे लिखिया आया यूहन्ना 12:24 दे विच, पर जे मरे तो बहुत सारा फल देंदा है। आ रही किन समझ? किन्ने ने समझ आ रही है? उच्ची आवाज बोलिए, किन्ना फल देंदा? बहुत सारा फल देंदा है, यानी कि अपने वर्गे बहुत सारिया नू पैदा करदा आ, अपने वर्गे, पर एक नू मरना पिया। इन्हां सैकड़िया नू जीवन देन दे लई एक नू मरना पिया। ते
ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਯੋਹੰਨਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਆ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਉਸ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈਂਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈਂਦਾ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆ ਇਹ ਇਖਤਿਆਰ ਮੈਂ ਪਿਤਾ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪਾਇਆ ਆ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਜ਼ਾਲੀ ਆ ਜੇ ਉਹਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮੌਤ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਦੋਂ ਮਜਸਮ ਸੀ ਸਲੀਬ ਉੱਤੇ ਮਰੇ ਮੌਤ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖੋ ਲਿਆ ਕਬਰ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖੋ ਲਿਆ ਆ ਵਿਰੋਧੀ ਤੇ ਵੈਰੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਯਸੂ ਨੂੰ ਸਲੀਬ ਉੱਤੇ ਚੜਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਸੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਅਹੀ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖੋ ਲਿਆ ਆ ਕਬਰ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੋਚਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਲਿਆ ਖੋ ਲਿਆ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਮੁਰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ੂ ਜੀ ਉੱਠਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਲੈਂਦਾ ਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਕਣਕ ਦਾ ਮਰਦਾ ਆ ਯੋਹੰਨਾ 12 ਦੀ 24 ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਰਗੇ ਹੋਰਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਆ ਰੋਮੀਆਂ 5 ਦੀ 12 ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਆ ਇਸ ਲਈ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਤੋਂ ਪਾਪ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਤੋਂ ਆਦਮ ਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਆਦਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਨ ਆਗਿਆਕਾਰੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਪ ਦੀ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਨ ਆਗਿਆਕਾਰੀ ਕੀਤੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਅਨ ਆਗਿਆਕਾਰੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਆ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਤੋਂ ਪਾਪ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਆਦਮ ਤੋਂ ਪਾਪ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਅਤੇ ਪਾਪ ਤੋਂ ਮੌਤ ਆਈ ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਵਚਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਪਾਪ ਦੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਮੌਤ ਆ ਮੌਤ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜਨ ਦੇ ਲਈ ਪਾਪ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖ ਉੱਤੇ ਰਾਜ ਕਰਨ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖ ਉੱਤੇ ਰਾਜ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪਾਪ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਤੇ ਪਾਪ ਤੋਂ ਕੀ ਆਈ ਮੌਤ ਆਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਤ ਸਭਨਾ ਮਨੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਗਈ ਮੌਤ ਸਾਰੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਗਈ ਆਦਮ ਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਮੌਤ ਆਈ ਆਦਮ ਮਰਿਆ ਹਵਾ ਮਰੀ ਕੈਨ ਮਰਿਆ ਹਾਬਲ ਮਰਿਆ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਜੋ ਵੀ ਸਨ ਮਰਦੇ ਗਏ ਤੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਤ ਸਭਨਾ ਮਨੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਗਈ ਇਸ ਲਈ ਜੋ ਸਭਨਾ ਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੌਤ ਖੁਸ਼
मौत सारे मनुखां उत्ते राज करदी पई सी। चाहे कोई धर्मी सी ते चाहे कोई पापी सी, ओ शरीरां दे विच वड़ गई ओ मौत। पाप तो पहला, पाप दी वजह कारण जड़ा संदीपक जीवन आ वह सिर्फ कल्ले मसीह यसू दे को रह गया। पाप दे कारण मनुख जाति दे वेच कहे दे कोल संदीपक जीवन ना रहा। क्यों नहीं संदीपक जीवन रहा? क्योंकि पाप दे कारण की आ गई मौत रह आ गई, ते मौत ने सारिया नू खत्म करना शुरू कर दिता। ते संदीपक जीवन सिर्फ मसीह यसू दे कोल रह गया, क्योंकि यसू मसीह दे जीवन दे वेच पाप नहीं सी। क्योंकि दूसरा करंथियां दी किताब दे विच लिखिया आ ओ पाप दा जानू नहीं सी। हालेलुया। ओ किदा जानू नहीं सी? कौन? इस दुनिया दे विच इको जना जड़ा पाप दा जानू नहीं सी। मैं तुसी मेरा मां मेरा प्यो मेरा गा प्यो दा प्यो सारे जिन्ने भी सन ओ पाप दे जानू। दाऊद कहिंदा आ मेरी मां ने मैनू बुरियाई दे विच पैदा कीता आ, और इको जना सी जड़ा पाप दा जानू नहीं सी, ओ सी मसीह यसू। ते फिर संदीपक जीवन दा इख्तियार भी ओदे कोल सी। बाकियां दे कोल संदीपक जीवन नहीं सी रह गया, जानी कि हमेशा दा जीवन पहा उप मसीह यसु पाप दे विच पैदा नहीं सी होया, पाप दा बिल्कुल जानू नहीं सी। हाडे विचों छोटा बच्चा भी अगर कोई पैदा होवेगा वह भी पाप का जाणू होवेगा। तुसी उसनू कदे झूठ भी ना सिखाओगे, पर वह फिर भी झूठ बोलेगा, क्योंकि वह कादे विच पैदा होया पाप दे विच। मसीह यसू पाप दा जानू नहीं सी, इसे लिए सिर्फ और सिर्फ संदीपक जीवन हमेशा दा जीवन जड़ाया ओ यसू दे कोल। ते मौत किन्ना दे कोल? सारे दे कोल। संदीपक जीवन कल्ले यसू दे कोल, मौत सारे दे कोल। मौत सारे दे कोल क्यों? क्योंकि सारे ने की किया। हुण मौत किन्नियां विच फैल गई? क्यों फैल गई? क्योंकि सारे की किया। ते फिर जीवन कल्ले किदे को रह गया? क्यों जीवन कल्ले यसू को रह गया हमेशा दा जीवन? क्योंकि वह पाप दा जाणू नहीं सी। वह पाप दा जाणू नहीं सी। ते मसीह यसू ने हुण मौत उत्ते जित पाउण दे लई, पाप उत्ते जित पाउण दे लई मसीह यसू शरीर दे विच पैदा होया। क्योंकि मौत अपने आप नूं कह रही सी मैं जिंदाबाद, पाप कह रहा सी मैं जिंदाबाद, मौत कह रही सी मैनू कोई हरा नहीं सकता। चाहे वह अब्राहम सी, चाहे वह मूसा नबी सी, चाहे वह दाऊद सी, सारिया नू मौत ने ढाया, मौत ने सारिया नू नप्पिया। क्यों? क्योंकि जीवन कल्ला संदीपक जीवन कल्ला यसू दे को रह गया सी, क्योंकि वह पाप दा जाणू नहीं सी। अते बाइबल
लिखिया मौत ने हर एक उत्ते फतेह पाई, पाप ने हर एक उत्ते फतेह पाई, मौत ने हर एक उत्ते फतेह पाई, मौत ने हर एक उत्ते जित पाई। पर यसु मसीह ने मुर्दियां दे विच्चों जी उठ के ए दर्शाया पई मौत तू शक्तिवान नहीं है, तू ताकतवर नहीं है। मौत तेरी फतेह जड़ी आ हमेशा तक नहीं आ। मसीह यसु दा मुर्दिया विच्चों जी उठना इस गल नू दर्शाउंदा आ पई मौत तू हारी हुई है, क्योंकि मौत कदी हारी नहीं सी, कबर कदे हारी भी नहीं सी, पर यसु दी खाली कबर अज इस गल नू दसदी आ पई कबर तू की है हार चुकी है। क्योंकि अज पूरे संसार विच करोड़ा ही कबरां ने, कोई भी एहो जी कबर नहीं आ जड़ी खाली होवे, पर एको ही यसु दी कबर आ जड़ी खाली है। ते ओदी खाली कबर ए दसदी आ पई कबर तू हारी हुई है, ओदी खाली कबर एक गल नू दर्शाउंदी आ पई मौत तू हारी हुई है। सलीब उत्ते टंगिया यसु ए दर्शाउंदा आ पई पाप तेनू सजा मिल चुकी आ, क्योंकि पाप नू सजा नहीं सी मिलदी पई। पाप सब कुछ मनुख दे कोलो करांदा पिया सी, पर सजा मनुख नू मिलदी सी। अज भी अही कह दिंदे ना कई वारी इहनू पापां दी की मिलदी पई आ सजा, पर यसु मसीह ने सलीब उत्ते चढ़ के, क्योंकि बाइबल दे विच लिखिया आ ओ साडे लई ओ जिहड़ा पाप दा जाणू नहीं सी ओ साडे लई की बन गया, पाप बन गया। पाप नू सजा मिली, अज तक कदी पाप नू सजा नहीं सी मिली। पाप भी बड़ा खुश सी पई मैनू सजा नहीं मिलती पई, सजा किनू मिलती पई आ मनुख नू, खून मनुख करदा पिया सी, पाप हरामकारी भी विचार ते मरदा कौन पिया सी मनुख, ते पाप फिर खुश क्यों खुश भी कराया सब कुछ मैं ते सजा मनुख नू। पर मसीह यसु सलीब उते जद टंगिया होया सी ना ओ पाप सी, उस वक्त पिता नू अपना पुत्र यसु नजर नहीं सी आ रहा, उस वक्त पिता नू पाप नजर आ रहे सी, पाप नू की मिलती पई सजा। ते यसु दे मुर्दियां विच्चों जी उठन दे नाल, बड़े ध्यान नाल सुनना, यसु दे मुर्दियां विच्चों जी उठन दे कारण और हर कोई जड़ा ओदे जी उठन उत्ते नेचा करदा आ ते सदीपक जीवन उसे दा। मसीह यसु दे मुर्दियां विच्चों जी उठन दे कारण, सुनिए ध्यान दे नाल, अज मौत दे नालों भी, मौत दे नालों भी सदीपक जीवन ज्यादा फैलदा पिया है। पहला मौत फैली पाप दे कारण, पर हुण यसु दे मुर्दियां विच्चों जी उठन दे कारण
सदीपक जीवन जड़ा हमेशा दा जीवन जड़ा या फैलदा पिया या। हालेलुया। पर हुण साडे विच कौन है? सदीपक जीवन है। ये सदीपक जीवन किद्दां? पर एक जने नू इस दाने नू मरना पिया और इस दाने दी तसीर जड़ी आ सारे विच। बाइबल दे विच लिखिया आ जो खुदा दे वचन दे विचों पढ़ते हैं पहला करंथियां 15 दे विच लिखिया भई मसीह यसु जी उठिया दा मुर्दिया विचों जी उठन दा पहला फल आ। फर्स्ट अगर पहला फल आ तो यह मतलब दूजा फल भी होगा। तो बाइबल दे विच लिखिया पहला फल मसीह यसु आ ते दूजा असी आ। ते वचन दे विच लिखिया जिद्दा मसीह मुर्दियां दे विचों जी उठिया ओदा असी भी जी उठांगे। यीशु मसीह कल्ला नहीं आ क्योंकि मौत ने एक दिन शर्मिंदा होना आ। सिर्फ मौत उदो नहीं शर्मिंदा होई जदों मसीह यीशु मुर्दियां दे विचों जी उठिया। जदों प्रभु यीशु मसीह दोबारा बदला दे आवेगा कबरां खुल जाणगियां जिहड़े मसीह दे विच होके सुते पए ने मरे पए ने मसीह दे विच ओह वी की कर उठणगे? जी उठणगे। असीं वी जी उठांगे। सदीपक जीवन फैल चुका आ। जे पाप दे कारण मौत सारे विच फैल गई अते यीशु दे कारण सदीपक जीवन सबना दे विच फैलदा पिया। हर कोई जड़ा मसीह यीशु ते नेचा करदा आ। उह वचन च लिखिया जूना 3:16 विच हर कोई जो उहदे पुत्र यीशु ते नेचा करेगा वह नाश नहीं होवेगा बल्कि वह हमेशा दा जीवन प्राप्त करेगा। हालेलुया। मैं चाहना तुम इन्नी गल अज समझो। पाप के कारण मनोत मौत किन्या मनुखा च फैली क्योंकि सारा की किया तो यीशु मसीह के कारण मौत यीशु मसीह के कारण हमेशा का जीवन किन्या च फैलिया क्योंकि यीशु मसीह ने की नहीं किया क्योंकि वह पाप का की नहीं सी जानू नहीं सी। तो सदीपक जीवन सानू कदों मिलता? जदों असी ओदे उत्ते नेचा करते ओदे उत्ते विश्वास करते हाँ। ओ जी उठे आया